हेलो दोस्तों, आरसी क्लासेज में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि सुबह से ही सूचना आ रही थी कि शाम तक बिहार एसएससी ऑफिशियल नोटिस जारी कर सकती है। दोस्तों, यहाँ ऑफिशियल नोटिस जारी कर दी गई है टाइपिंग परीक्षा हेतु और स्टेनोग्राफर के लिए। ठीक है दोस्तों, तो चलिए देख लेते हैं ऑफिशियल नोटिस क्या है। बिहार कर्मचारी चयन आयोग, वेटनरी कॉलेज पटना 14 आवश्यक सूचना। दोस्तों, आज ही के दिन ये अपलोड किया गया है, थोड़ी देर पहले। ज्ञापन संख्या 1420। ठीक है दोस्तों, विज्ञापन संख्या 0606114। ठीक है दोस्तों, प्रथम इंटर स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2014 की मुख्य परीक्षा के उपरांत कोटिवार न्यूनतम अर्हतांक के आधार पर योग्य पाए गए अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि उनके टंकन आंसू लेखन, ठीक है दोस्तों, टंकन और आंसू लेखन जांच परीक्षा दिनांक 12/7/2021 के बाद किसी भी तिथि से आयोजित की जा सकती है। अनुक्रमांकवार एवं तिथिवार कार्यक्रम तैयार किया जा सकता है। ठीक है दोस्तों, 12 तारीख के बाद कोई भी परीक्षा दोस्तों ली जा सकती है, जिसकी सूचना शीघ्र प्रकाशित की जाएगी। अतः अभ्यर्थियों से अनुरोध है कि अद्यतन सूचना हेतु आयोग के वेबसाइट biharssc.government.in का सतत अवलोकन करते रहेंगे एवं अल्प अवधि की सूचना पर परीक्षा में भाग लेने हेतु तैयार रहेंगे। ठीक है दोस्तों, यहाँ देख लीजिए, बिहार कर्मचारी चयन आयोग पटना, सचिव का दोस्तों हस्ताक्षर है। तो दोस्तों, इसमें मूल रूप से यही कहा गया है कि परीक्षा है दोस्तों कभी भी ली जा सकती है। 12 तारीख के बाद दोस्तों कभी भी परीक्षा ली जा सकती है टंकन और आंसू लेखन हेतु। ठीक है दोस्तों, तो आप लोग तैयार रहिएगा और परीक्षा में ज़रूर से ज़रूर भाग लीजिए। बहुत लेट हो चुकी है दोस्तों ऐसे भी, और आयोग इसको जल्द से जल्द इस प्रक्रिया को पूरी कराने के लिए उत्सुक है दोस्तों। इसके लिए ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।